देखो गाइस, रात के 1:30 बज रहे हैं। ऊपर भी 3-4 कमरे हैं, इधर भी कमरा, इधर भी किचन, आगे भी कमरा, और इस कमरे में मैं बैठा हूँ इतने बड़े घर में अकेला। और मेरी फट इसलिए रही है क्योंकि बाहर इधर हमारा बरामदा है, चूँकि मैंने लॉक कर दिया है। यहाँ से अजीबोगरीब आवाज़ आ रही है। अब मेरी हिम्मत नहीं हो रही है कि मैं बाहर जाके देखूँ आखिर एक्चुअल में क्या है। तो मैंने सोचा अपने प्रोटेक्शन के लिए कुछ तो किया जाए। तो अपने प्रोटेक्शन के लिए सबसे बढ़िया है